guys, assalamu alaikum. Hope you all are doing great. So welcome to another vlog. Today is gonna be as usual. We're gonna go out. आज हमारी सुबह थोड़ी सी देर से हुई थी. So I'm still having coffee. So I made coffee. So I'm still having that. And as you guys can see, I'm all ready. And I'm just waiting for Emma to get ready. फिर हम निकलते हैं. And I'll be showing you on our way. Title से तो आपको पता चल गया होगा कि हम कहाँ जा रहे हैं आज. But I'll show it to you. So guys, हम घर से तो निकल गए हैं and now we're on a way. I'll show you the way little bit कि कैसा है. आज the weather is very pretty. Not the weather really, the sky is really pretty, but the weather is like ठंड गर्मी चल रहा है, mix चल रहा है. So खैर now we're going and be with me. I'll show you around. So you guys, हम इतनी देर से इस ट्रैफिक में फंसे हुए हैं. How long has it been, husband? Over 67 minutes. 67 minutes, really? Yeah. Over. There's still 30 minutes left. अच्छा. मेरा हस्बैंड का ना ट्रैफिक में मूड ख़राब हो जाता है. तो अभी हस्बैंड का मूड ख़राब है. Let's not talk to husband. Husband, do you not want me to talk to you? I never said so. So you want me to talk to you? You may. Okay. बट खैर अभी आई थिंक कोई आगे एक्सीडेंट हुआ है एंड उसकी वजह से पूरा बहुत देर लगी है हमें जहाँ पे पहुँचना था. हमें 45 मिनट्स में पहुँचना था. अभी 1.5 आवर हो चुका है आई थिंक, राइट? या सो यस, लेट्स सी कितनी और देर लगती है. तो गाइस हम फाइनली यहाँ पे आ चुके हैं एंड हमें ट्रैफिक में एक्चुअली बहुत ज़्यादा देर लगी थी. बट नाउ वे फाइनली हियर एंड नाउ वी जस्ट गोइंग इन एंड आई विल शो यू देन. Just look at this setup. अहमद का दिल कर रहा है कि इस पर ही सो जाए एंड ऑनेस्टली किसी का भी दिल करेगा. इट इज़ सो प्रिटी. देन इसी के साथ ही ये किचन कनेक्टेड है. सो क्यूट. एंड देन गेस सी व्हाट्स हियर. एक रेसिपी भी लिखी हुई है. दैट इज़ सो क्यूट. सो मेरी ऑडियंस में से कोई देख भी सकती है एंड इफ़ यू वांट टू सी एंड ट्राई यू कैन. ये एक छोटा सा अपार्टमेंट का लिविंग रूम बना हुआ है. इट इज़ गिविंग ऑल क्रिसमसी वाइब्स. मतलब इफ़ आई हैव अ हाउस ऑफ माई ओन आई वुड वांट इट टू बी लाइक दिस डाइनिंग एरिया टू बी एग्जैक्टली लाइक दिस. सी दिस. ये गाइस इज सीइंग मेरे पीछे. देयर आर सेटअप्स एवरीवेयर एंड सम ऑफ देम आर सो क्यूट. हम वी जस्ट लुकिंग अराउंड हियर एंड देयर. हम आइडियाज़ ले रहे हैं कि किस तरीके से यू नो व्हाट लुक्स नाइस एंड व्हाट गोज़ विद व्हाट. इवन दिस सेटअप इज़ नाइस, इज़न्ट इट हस्बैंड? है ना? Yes. इवन दिस सेटअप इज़ नाइस. सी, सो प्रिटी एवरीवेयर. सच नाइस सेटअप्स एवरीवेयर. अच्छा तरीका है हर चीज़ हर जगह से आइडिया ले लो और अपना घर एग्जैक्टली वैसा बना दो. जो पूरा सेटअप है कि मैं आपको प्राइसिंग भी बता देती हूँ. इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल सेटअप इफ़ यू लुक एट इट एंड गेस व्हाट. इसकी पूरी प्राइस ये है. सो या $7,600 समथिंग डॉलर्स एंड उसमें यू गेट अ फुल सेट ऑफ दिस किचन. तक तो मैं आपको एक कभी किचन का कभी लिविंग रूम का दिखा रही थी. अब मैं आपको एक पूरा इन्होंने एक अपार्टमेंट किया हुआ है. सो उसका मैं आपको दिखाती हूँ. इट इज़ पूरा लिविंग रूम, किचन, वॉशरूम, बेडरूम, एवरीथिंग. सो आई एम गोना शो इट टू यू अभी.
अभी हम हैं नंबर 3 पे, जहाँ पे ये रेड बना हुआ है एंड दिस इज़ पूरा IKEA का. सो हम ट्राई करेंगे कि हम पूरा देख लें, घूम लें एक बार. लेट्स ट्राई, लेट्स सी. This is us today. Excuse my slippers, but yes. Hi husband. Hello. At this pie. पर उन्होंने कितना रियलिस्टिक बनाया हुआ है टू मेक पीपल सी के बीच में कितना अच्छा लगेगा ये हॉलीडे सीजन में. अच्छा तो लगेगा. खैर मेरे लिए ब्रेकफास्ट बना रहा है. दिस इज़ लाइक ए स्टूडियो अपार्टमेंट का इन्होंने दिया हुआ है. इट्स अ वेरी क्यूट कोजी. और यहाँ पे देयर आर कर्टन्स. यहाँ पे इसका बेडरूम है, वेरी क्यूट सा. एंड दिस एरिया. हस्बैंड, डू यू लाइक दिस वन? It is nice. It is nice, right? Very nice. ये इनका अपना कैफ़े है. There's यहाँ पे ऑर्डर के लिए हम देखने जा रहे हैं कि what is available over here. But yes. And यहाँ पे पूरा ड्रिंक्स का बना हुआ है. So we're waiting for the husband. He went somewhere. And हम अभी ऊपर हैं. Now we'll be going on this floor and I'll be showing you. अब हम जा रहे हैं नीचे ग्राउंड फ्लोर पे. दिस इज़ ग्राउंड फ्लोर, राइट? Yes. या सो वी गोइंग नीचे एंड आई विल बी शोइंग यू कि नीचे क्या क्या है. ऊपर तो मैंने आपको मोस्टली सारी चीज़ें दिखा दी. उनके सेट्स बने हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें अलग अलग भी रखी हुई हैं एंड ऑल दैट. नाउ वी नीचे एंड लेट मी शो यू. ये हम नीचे अभी अभी आए हैं एंड ये ऐसे स्टार्ट होता है कि ये जो सारी चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं ये सिर्फ कटिंग बोर्ड्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस एंड ऑल ऑफ दैट. और यहाँ पे द बेस्ट पार्ट उन्होंने ये डिज़ाइन किया हुआ है एंड यहाँ पे ये लिखा हुआ है. वो ये बता रहे हैं कि ये पूरा बैम्बू है एंड मतलब इट ऑल केम फ्रॉम बैम्बू. एंड लुक, आई विल शो इट यू. इस टाइप के भी हैं, इस टाइप के भी हैं. दे ऑल डिफरेंट काइंड्स of cutting boards over here. So the best part is this part over here. तो ये देखें, मेरा मियाँ बता रहा है कि ये बचपन में जब यहाँ पे घूमने आता था, यहाँ पे खेलता था. इससे क्या किया था? यहाँ पे कुछ तोड़ा फोड़ा तो नहीं था ना? Never. You have बचपन to में. buy it if you break it. Oh, husband, see, should I get any mug for myself? You can if you want to. Oh my God, there's so many. I will get something. Wait. तो दिखाया था ना हम 3 पे थे, अब हम फाइनली 12 पे आ गए हैं. सो आई थिंक हमने बहुत ज़्यादा देख लिया है. हस्बैंड मेरे आगे आगे घूम रहे हैं. यहाँ पे अभी यही चीज़ें हैं, a little different ones. ये सेटअप. बाकी इनकी वो वाली चीज़ें हैं यहाँ पे. आई थिंक यहाँ पे पूरे बाथ की चीज़ें हैं, टॉवल्स एंड एवरीथिंग. पीछे जहाँ पे हम थे वहाँ पे पिलोज़ और बेडिंग की सारी चीज़ें थी. So yeah, see, bath mats, all of these things. Oh, look at this. I think this is the Barbie washroom. They should have named it ऐसे ही ताकि लोग और ज़्यादा आएँ इस पे. Perfect for Barbies. गए इस जगह पे जहाँ पे cushion covers and all of these things are there. And ये भी हैं cute. Halloween. यहाँ पे अभी Halloween और Christmas का ज़्यादा चल रहा है. हैलोवीन का क्या ही रख सकते हैं. सो क्रिसमस आई थिंक इज़ गोइंग ऑन मोर. एंड यहाँ पे हैं सारे कर्टन्स. सो बेसिकली दिस आई थिंक पूरी आइल कर्टन्स की है. डिफरेंट इनके मैं आपको दिखाती हूँ. डिफरेंट कलर्स, डिफरेंट फैब्रिक्स, इस सब में इन्होंने रखे हुए हैं. ऑब्वियसली द प्राइस इज़ डिफरेंट फॉर एवरीथिंग, बट यस. अब हम आ गए हैं रग्स एंड कारपेट्स की तरफ. You guys can see there are so many different rugs and की designs कुछ मुझे बहुत पसंद आ रहे हैं. They're very pretty, very classy kind of rugs and mats. So yes. Now we are lights के section में. So यहाँ पे candles कह रही हूँ, lamps and घर की lights and all of these are here. इनके सबके अलग से sections बने हुए हैं. This one's really cute. Look at this. अब ये सेक्शन ख़त्म हो रहा है. What is next? Wall decoration. अब ये सब उसका आ गया.
मिरर्स, आई थिंक यहाँ पे सारे फ्रेम्स हैं. यस, अब ये है, यहाँ पे सारे कैंडल्स और कैंडल होल्डर्स हैं. आई सी कोई मुझे पसंद आता है. कैंडल्स वेरी प्रिटी. अच्छा, ये वो वाली हैं, सिंगल वाली भी हैं, और उस साइड पे इनके कैंडल होल्डर्स भी रखे हुए हैं. हम जो मैंने आपको ऊपर से दिखाया था यहाँ आ गए हैं. सो यहाँ पे सारी डिसमेंटल चीज़ें हैं एंड द थिंग्स दैट यू हैव टू फिक्स इट बाय योरसेल्फ. लेट्स सी क्या क्या है. सो इट्स अ वेरी वेरी ह्यूज प्लेस हियर. यू गाइस कैन सी ये इतना बड़ा है. आई थिंक मैं भी एक साइड पे सिर्फ खड़ी हूँ. इट इज़ लाइक वे बिग. यहाँ पे ऑल टुगेदर 53 आइल्स हैं एंड नाउ वी आर एट द एंड. यहाँ पे मतलब देयर इज़ लॉट ऑफ वैरायटी ऑफ क्रिसमस ट्री. सो ब्यूटीफुल. मतलब मुझे सबसे अच्छा ना ये इनकी क्रिसमस डेकोर लगती है. ये भी यही होता है सेल्फ चेकआउट का ऑप्शन. सो यू डू इट खुद ही. माई हस्बैंड हैज़ बिन कमिंग हियर सिंस चाइल्डहुड एंड ही नोज़ कि यहाँ पे ना बहुत ही अमेजिंग हॉट डॉग मिलता है दैट ही लव्स एब्सोल्युटली. सो वी हैव स्टॉप्ड हियर टू गेट दैट. अब हमें मिल गए, हस्बैंड को अपने हॉट डॉग्स मिल गए हैं और मुझे हस्बैंड ने ये ग्लास पकड़ा दिया कि ड्रिंक डाल दो इसमें. So we're gonna fill this up. What are you doing? I'm putting mustard and ketchup into the hot dog. Okay. Mustard. And here goes the ketchup. ये निकालो. ये चाहिए? Yeah. Oh, this is slushy type thing. You want to have this? Yeah. Why don't you want to have normal Coke? अच्छा, यहाँ पे ऑप्शन देखिए इतने सारे हैं कि नॉर्मल बंदा कंफ्यूज हो जाए. लेट्स गो. और सब चीज़ें अलग रखी हुई हैं. Yeah. Found it. So we didn't like that one. अब हम डाल रहे हैं नॉर्मल कोक. Are we putting normal Coke? Yeah. Fine. Husband. कचरा हो गया. नहीं हो गया. Now you get me a straw. Straw. I have a straw in my hand. And it's you as well. हमने सब फिल कर लिया था. Now we're just gonna go sit here. Oh my God, the view is so pretty. Let me show it to you. हम बैठे हैं and this is our view. अभी sunset वाला टाइम है. So it looks very beautiful from there. From here, sorry. What more do you want in life? तो हम कब से घूम रहे थे. Now we are very tired and I'm just sitting here and enjoying the view. देखते हैं थोड़ी देर में हम डिसाइड करेंगे कि इसके बाद कहाँ जाना है. बट आई रियली होप यू एन्जॉयड यहाँ पे विथ मी बिकॉज आई रियली डिड. आई सॉ सो मेनी प्रिटी सेटअप्स एंड एवरीथिंग वाज सो अमेजिंग. आई होप यू गाइज लाइक्ड इट टू. तो अब जो है मेरी बारी आ गई है एंड आई थिंक आई एम गोना गो फॉर ब्लू रास्पबेरी. और इसका ये है वो it is this, right? So I'm gonna try. I don't know. I'm gonna try. Let's see. क्योंकि अहमद ने I think ये कोला ली थी and he absolutely hated it. Let's see how this one is. Okay, so let's try. It is nice, but it's not that nice कि I'll have it again. But yeah, वो ऐसी नहीं है कि मैं बिल्कुल I hate it. No, I don't hate it. It's nice. What I found, gingerbread house. हम देखते हैं हमेशा वीडियोस में. So it's basically this. I don't know ये अंदर से कैसा है. What do you do with it? How do you make it? But yes, it is for $5. अच्छा, यहाँ पे कॉफ़ी बीन्स भी रखे हुए हैं. यहाँ पे उन्होंने अलग से निकाले हुए हैं कि दिस इज़ व्हाट इट इज़. एंड ये भी रखे हुए हैं. द डिफरेंट काइंड्स. दिस इज़ नन ऑफ अ बिजनेस, राइट?
and honestly some of the things I don't even know what they are. ये पूरा उनका वो बनाया हुआ है, ये पूरे बैठने की जगह है एंड यहाँ पे ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है. सो वहाँ से एंट्री एग्ज़िट वहाँ से है एंड ये उन्होंने कॉर्नर में एक ये बनाया हुआ है पूरा स्नैक्स एंड इसका बैठने की जगह टू हैव फूड एंड ऑल ऑफ दिस. 1 घंटा लगेगा वापस जाने में भी. वो Why you crying? You're just sitting in the car. सिटिंग इन द कार. Yeah. तो फिर 1 घंटे क्या टेंशन है? वो टेंशन थोड़ी है, तो फिर तो ऐसे ही रो रहा था. बाय बाय. बाय बाय. अच्छा तो मेरा ये ना पी के ब्लू हो गई है. हंस रहा है हस्बैंड मेरा मेरे पे. हस्बैंड व्हाई यू लाफिंग एट मी? Because you're taba. आई एम नॉट तवा. इफ यू हैव दिस लशी थिंग आपकी योर टंग गेट्स दैट कलर. Okay. मैं बिजी हस्बैंड, मी नॉट सो बिजी. फिलहाल तो हमारी इतनी बस हो गई है कि हम कब से सिर्फ बैठे हुए हैं एंड वी आर जस्ट एंजॉइंग द व्यू आउटसाइड. अभी और भी प्रिटी हो रहा है बट पता नहीं क्यों कैमरा में इतना ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा. बट इट्स गेटिंग वेरी प्रिटी आउटसाइड एंड वी आर जस्ट एंजॉइंग द व्यू एंड ईच अदर्स कंपनी. Yes. हम वहाँ से निकल गए हैं अब IKEA से एंड आई एम गोना शो यू द स्काई ओवर हियर. इट इज़ आई विल शो इट यू. लुक एट दिस. ये अभी भी कैमरा में इतना अच्छा नहीं आ रहा जितना ये असल में लग रहा है बट वेरी प्रिटी. सो यस वेरी प्रिटी. आई होप यू गाइज एंजॉयड इट. नाउ लेट्स गो गाड़ी में एंड आगे का मैं आपको आगे बताती हूँ. सो यू गाइज हम गाड़ी में बैठ चुके हैं एंड दैट इज़ इट फॉर टुडे. आई रियली होप यू गाइज एंजॉयड इट एंड इफ़ यू डिड डू लाइक एंड सब्सक्राइब and do wait for another vlog. I'll be coming out very soon. Bye bye.